औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सब भाई, कैसे उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो गाड़ी है GMC योकोन है, 2015 मॉडल है। गाड़ी में एक छोटा सा फॉल्ट आ रहा है, चेक कर सकते हैं। क्लस्टर मीटर में एक तो चेक इंजन का साइन ब्लिंक कर रहा है और साथ में इधर स्टीयरिंग एंगल सेंसर की लाइट आ रही है। और कस्टमर का फॉल्ट है कि गाड़ी मिसिंग करती है और भागते हुए थोड़ा झटका देती है। बाकी आप चेक कर सकते हैं इसमें ये किस तरीके से ये बिहेवियर कर रहा है, इनके प्रॉब्लम कर रहा है RPM का, ठीक है। और चेक इंजन का साइन ब्लिंक भी इसी वजह से कर रहा है क्योंकि जब ये ब्लिंक गाड़ी में मिसिंग आएगी तो ये ब्लिंक करना शुरू हो जाता है, ये GMC की और शेवरलेट की गाड़ियों में, ठीक है। और भी काफ़ी गाड़ियों में ऐसा रहता है, लेकिन हम फर्स्ट चेक करते हैं लोकल डायग्नोज में जाके इसमें फॉल्ट कोड क्या आ रहा है। यहाँ से हम जाएंगे GM को सिलेक्ट करते हैं। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से हम इसको क्लिक कर देते हैं, यहाँ से ओके किया। फर्स्ट ऑफ ऑल हम चेक करेंगे इसमें फॉल्ट कोड क्या आ रहा है, कौन सा सिलेंडर इसका मिसफायर कर रहा है। लाइव डाटा चेक करेंगे और साथ में हम इसमें देखेंगे कि फॉल्ट कोड क्या आ रहा है। ऑटोमेटिकली सर्च करता हूँ, यहाँ से यस करता हूँ, इग्निशन ऑन है, ओके यस किया। इंजन में गए, रीड फॉल्ट कोड DTC डिस्प्ले, यहाँ पे वो बता रहा है इंजन मिसफायर डिटेक्टेड और सिलेंडर 6 इंजेक्टर हाई कंट्रोल सर्किट शॉर्ट टू कंट्रोल सर्किट, यानी कि इसके इंजेक्टर के रिलेटेड बता रहा है। बाकी आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे किस तरीके की मिसिंग है इसमें। और क्लियर करने से पहले एक दफ़ा मैं यहाँ से बैक जाता हूँ, डाटा स्ट्रीम में जाते हैं। लास्ट पे यहाँ पे लिखा रहेगा मिसफायर डाटा, यहाँ से सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से 1 2 3 4 5 6 7 8 सिलेंडर गाड़ी है, इसलिए 8 को सिलेक्ट किया। यहाँ से आप चेक कर सकते हैं 6 नंबर जो सिलेंडर है वो हमारा मिसफायर बता रहा है, ये आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। इसमें मिसिंग है इसलिए वो क्लस्टर मीटर में तो RPM अप डाउन हो रहे हैं, इंजन भी वाइब्रेट कर रहा है और यहाँ से हमें कंप्यूटर में भी बता रहा है, यानी कि 6 नंबर में फॉल्ट है। चाहे वो आपके इंजेक्टर का हो सकता है, चाहे वायर का हो सकता है, ठीक है। बता इंजेक्टर का रहा है। एक दफ़ा यहाँ से मैं दोबारा DTC डिस्प्ले में जाके आपको चेक करवा देता हूँ। यहाँ से मैं क्लियर किया, यस, चेक इंजन का साइन चला गया, दोबारा आ गया। अभी ब्लिंक नहीं कर रहा लेकिन स्टिल है। लेकिन फॉल्ट कोड इसका चेक करते हैं रेज होता है कि नहीं। फॉल्ट कोड रेज नहीं हो रहा, इसका क्या मतलब है, हमारा प्रेजेंट हालत में फॉल्ट है और हमें इसकी वायरिंग की तसल्ली करनी पड़ेगी और इसका इंजेक्टर चेक करना पड़ेगा। जहाँ तक मेरे को लग रहा है इसके इंजेक्टर का फॉल्ट है। मज़ीद खोलते हैं तो खोल के चेक करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इसका जो कॉइल प्लग है वो एक दफ़ा अदली बदली करके चेक करते हैं इसी सिलेंडर के रिलेटेड, ठीक है। यानी कि 5 नंबर या 4 नंबर वाला 6 नंबर पे लगा के और इस तरीके से हम चेक करते हैं, फिर आपको डिटेल में बताते हैं, ठीक है। बाकायदा इसका जो मेन फॉल्ट आ रहा है वो इंजेक्टर के रिलेटेड आ रहा है, लेकिन हमने काम अपने मुताबिक करना है स्टेप बाय स्टेप, ताकि हमें काम में कोई भी किसी किस्म का मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। देखें, चेक कर सकते हैं जी, ये इसका इंजन के इस तरीके से वाइब्रेट कर रहा है ना, ये भी आपको कुछ महसूस हो रहा होगा। 1 नंबर 2 नंबर 3 नंबर 4 नंबर इस तरीके से इसका सिलेंडर का जो है ना फायरिंग ऑर्डर बनेगा, वो भी मैं आपसे शेयर कर दूँगा। लेकिन जो ये लास्ट वाला है ना वो 8 नंबर से इस तरफ जो है ये इसमें मसला आ रहा है, ठीक है। बस इसका मैं कॉइल वगैरह खोल के आपको चेक करवाता हूँ, कॉइल और प्लग की क्या कंडीशन है, ठीक है। उसके बाद इसके जो मैनिफोल्ड के नीचे इसके इंजेक्टर लगे रहते हैं वो फिर खोल के हमें पता करना पड़ेगा, ठीक है। इंशाल्लाह जो भी फॉल्ट होता है लास्ट वीडियो में अपने भाई से शेयर करता हूँ। चेक कर सकते हैं जी, अभी इसमें इंजेक्टर वगैरह निकाले हैं, ठीक है। इसके लिए सारा मैनिफोल्ड वगैरह खोलना पड़ता है। खोल के तो अभी उस साइड में जो वो 3 नंबर का है ना, उस साइड में अगर 3 नंबर के देखेंगे तो इधर से तो वो उसका 6 नंबर सिलेंडर बन रहा है, ठीक है। तो अभी क्या है ये उधर से खोल के भी लेबॉर्ट्री में भेजे हैं, तो इंशाल्लाह इसका जो है ना टेस्टिंग होगी, उसके बाद की जो वीडियो मैं अपने भाई से शेयर करता हूँ, ठीक है, इंशाल्लाह। अच्छा, मैं एक और बात शेयर कर दूँ, बाद का दिन की वायरिंग ना ऐसे मेल्ट हो जाती है आपस में, ठीक है। ये इसमें एक कॉमन फॉल्ट है इसकी वायरिंग, तो ये साथ में वायरिंग आपने लाजमी चेंज करनी है, ठीक है। ये आप बात जहन में रख लें कि जब भी ये काम करना है इसकी वायरिंग लाजमी आपने चेंज करनी है, ठीक हो गया। तो बाकी इंशाल्लाह जब सिस्टम सारा आता है तो वोटरी से तो मैं इंशाल्लाह आपको बाकी की वीडियो शेयर करता हूँ।
चेक करें ये कैसे जो है ना अंदर से ब्लॉक हुए हैं। ठीक है, ये इसका फ्यूल रेल प्रेशर सेंसर है। अब इसकी वायरिंग प्लस जो है ना ये चेंज करना पड़ेंगे। और बाकी मेरे भाई चेक कर सकते हैं, ये जो इसके इंजेक्टर हैं भी लेबॉर्ट्री में भेजे थे तो वहाँ पे चेक किए, तो ये चेक कर सकते हैं आप, एक इंजेक्टर इसका बिल्कुल ही ख़त्म हो चुका है जो 6 नंबर सिलेंडर का प्रॉब्लम बता रहा था। तो बाकी मैं आपको चेक करवाता हूँ, यहाँ से चेक कर सकती हैं। ये भी नए इंजेक्टर लेके आए हैं, अभी फ़िटिंग कर रहे हैं। इसकी मुकम्मल असेंबली जो है वो कस्टमर का कहना है कि इसमें सारे जो इंजेक्टर हैं इसके मुकम्मल तौर पर हमें नए लगा के दें, तो इसलिए हम मुकम्मल इसकी असेंबली विद इसकी जो वायरिंग है वो साथ में लगाएंगे बिल्कुल न्यू, क्योंकि इसकी वायरिंग जो है बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। ठीक हो गया। तो बाकी आप ये चेक कर सकती हैं कि जो इसकी कॉमन रेल है इंजेक्टरों की वो भी हम फिटिंग करने लगे हैं। तो ये सामने इसका हाई प्रेशर पंप लगा हुआ है फ्यूल के लिए, आप चेक कर सकते हैं इजीली इसको। और इसका मैं स्पेशल टूल भी चेक करवाता हूँ। ये चेक करें, ये इसका स्पेशल टूल होता है इसको ओपन करने के लिए इंजेक्टरों को। और ये वाला जो इंजेक्टर है इसका मसला आ रहा था, ठीक है, और कस्टमर का कहना है कि इसका मुकम्मल असेंबली हमें चेंज करके दें, इसलिए हम मुकम्मल असेंबली इसकी चेंज कर रहे हैं विद वायरिंग के साथ। ठीक है, और इंशाल्लाह इसके बाद हमारा फॉल्ट क्लियर हो जाएगा। चेक कर सकते हैं वायरिंग की क्या कंडीशन है, चेक कर सकते हैं जी। हर चीज़ की फ़िटिंग हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। अभी गाड़ी में ना तो चेक इंजन का साइन है, कुछ वार्निंग साइन नहीं है। ठीक है, और इधर से अभी मैं आपको डाटा स्ट्रीम में जाके तो वही दोबारा मिसफायर वाला डाटा चेक करवाता हूँ। ठीक है, जो मैंने ऑलरेडी पहले आपको चेक करवाया था कि इसका जो 6 नंबर सिलेंडर है वो काम नहीं कर रहा। ठीक है, यहाँ से 1 2 3 4 5 6 7 और 8 नंबर सिलेंडर को ओके कर लिया। देखिएगा अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर होगा, चेक कर सकते हैं। ठीक है, सारे सिलेंडर 0 बता रहे हैं, इसमें अभी कोई मिसिंग नहीं है। और इसका जो अभी मैं रेस देता हूँ, चेक करिएगा अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन जो है ना वो अभी काम कर रहा है। जो पहले इसमें फ़ॉल्ट आ रहा था मिसिंग अप डाउन होना और चेक इंजन का साइन आ जाना और ब्लिंक करना, वो अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर हो चुका है। तो आप इस तरीके से चेक कर सकते हैं जिस तरीके से मैंने इसको लाइव डाटा में जाके चेक किया। कुछ स्कैनर के मुताबिक यहाँ पे लाइव डाटा आता है और कुछ का जो है ना डाटा स्ट्रीम आता है। यहाँ मैं फ्यूल इंजेक्टर में जाता हूँ, 1 2 3 4 5 6 7 8 सेलेक्ट किया, ओके। यहाँ से मैं इंजेक्टर सिस्टम आपको चेक करवाता हूँ। ये देखिए काम बिल्कुल सही कर रहा है ना। अभी यहाँ से मैं ग्राफ बना लेता हूँ इसका, ताकि मुझे पता चल सके इधर कुछ चीज़ डिस्टर्ब तो नहीं है, प्रॉपरली काम कर रहे हैं। तो ये चेक कर सकते हैं इधर बिल्कुल सही काम कर रहे हैं। ठीक है, यानी कि इनकी कुछ जो होती है ना वैल्यू बिल्कुल सेम है, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, मैं एक और बात शेयर कर दूँ अपने भाइयों से, ये जब आप इंजेक्टरों का काम करें ना तो इसकी वायरिंग लाजमी चेंज करें। एक कस्टमर पे डिपेंड करता है, कस्टमर फुल इसकी असेंबली चेंज करवाना चाहता है या क्या है क्या नहीं है। क्योंकि कस्टमर का जो कहना था वो कह रहा था कि इसका जो है ना अगर एक ख़राब है दूसरों की जो है ना कुछ आ रही थी परसेंटेज। ठीक है, 50% कुछ का 60% वगैरह ना। तो इस वजह से जो कस्टमर का कहना है कि इसका मुकम्मल सिस्टम चेंज करें, इसलिए हमने मुकम्मल सारे इसके इंजेक्टर चेंज कर दिए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। तो इसी तरीके से भी आप इसको इजीली चेक कर सकते हैं। कोशिश करें कि जो लाइव डाटा है, लाइव डाटा का सिस्टम जो है ना वो आप चेक करें। ये भी ऐसा होगा इसलिए क्योंकि इसमें जो है ना मैंने गाड़ी को ऑफ़ किया, इसलिए सीधी होगी लाइन। अभी काम करना शुरू हो गया तो अप डाउन होना शुरू होगा। ठीक है, जज़ाकल्लाह। तो इसी तरीके से आप इसको इजीली चेक कर सकते हैं। उम्मीद है आज की वीडियो भाइयों को अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।